हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके साथ गुड़ की चाय कैसे बनाते हैं वो शेयर करना चाहती हूँ। इसके लिए मैंने लौंग, इलायची, मोटी इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, अदरक, गुड़, इन सब चीज़ों के इस्तेमाल से मैं गुड़ की चाय बनाने जा रही हूँ। पहले मैंने गैस का फ्लेम ऑन किया। उसमें मैंने आधे से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लिया है। अब मैं इन सब जो इंग्रेडिएंट्स मैं इसमें डाल रही हूँ उन सबको पहले मैं थोड़ा सा कूट लेती हूँ सिलबट्टे के साथ। ये देखो, मैंने सिलबट्टे की सहायता से इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब पानी भी मेरा बॉईल हो गया है। इसमें मैंने गुड़ भी डाल दिया। मैं थोड़ी सी चाय पत्ती भी ऐड कर रही हूँ इसमें। टू थ्री बॉयल आने तक इसको अच्छे से पकाना है। देखिए मेरी चाय रेडी है। गुड़ की चाय हमें सर्दी खांसी हो, जुखाम हो तो ये हमें बहुत फ़ायदेमंद होती है। मेरी चाय बन गई है। चाय बन के तैयार है। इसमें से बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।